अच्छा दोस्त, अब क्या सुनने का मूड है भैया? पंजाब शीशा शीशा करते हैं, शीशा दो चक्कर अब भंगड़े का मूड है आपका? क्या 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 इस तरह समझ नहीं आ रहा। फसले अच्छा, बहुत सारी फरमाइशी, कुछ स्लो वाली को एंड पे रख लेते हैं। अभी जरा चिल करने का मूड है, भंगड़ा करते हैं। भंगड़ा हो या स्लो हो, भंगड़ा हो या स्लो हो।